आज के इस शॉर्ट वीडियो में बात करेंगे एसिब्रोफिलिन और एसिटाइलकोलिन के बारे में। तो आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि ये ड्रग आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके लीजिए, बिना डॉक्टर के कंसल्ट का ना लें। एसिब्रोफिलिन एक ब्रोंकोडायलेटर है और एसिटाइलसिस्टीन एक कीमोकाइनेटिक है। ये दोनों मिलकर काम करता है। कफ अगर जो बहुत जम जाता है वो बॉडी से बाहर नहीं आता है लंग्स से, तो उसको ये बाहर निकलने में मदद करता है। उसका जो स्टिकनेस है उसको कम कर देता है, जमा जो रहता है जमाव को कम करता है ताकि वो बाहर आसानी से निकल जाए। और सांस लेने में जो दिक्कत वगैरह होती है तो सबको ट्रीट करने के लिए ये ड्रग डॉक्टर देते हैं। इसका इस्तेमाल कफ को कंट्रोल करने के लिए करते हैं और शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो जाता है, सांस लेने में जो दिक्कत होने लगती है उसको भी कंट्रोल करने के लिए ये टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं।